इंस्टाग्राम पे एक रील डाल ली थी और उसमें अपना टोचन किंग ट्रैक्टर दिख रहा था और पीछे इसके एक ट्रैक्टर जुड़ रहा था। मैंने कमेंट बॉक्स में पूछा आपसे भी था भाई बताओ पीछे कौन सा ट्रैक्टर है। इस ट्रैक्टर की ट्रैक्टर पूरा जोर लग रहा था। तो भाई कई मेरे भाइयों ने कमेंट करा भाई सोनू का ट्रैक्टर है, टर्बो की टेस्टिंग चल रही। सोनालिका कमेंट करा, कई ने महिंद्रा कमेंट करा, कुछ मेरे भाइयों ने कमेंट करा भाई अगर इस ट्रैक्टर का इतना जोर कोई लो आ सके तो आपके ग्रुप में सिर्फ एक ट्रैक्टर है, वो भी स्वराज 855। आसमान में बाल खेतों में आ गया मेरे वीरों।